छोटे से गांव में एक कुत्ता जिसका नाम भोलू था और एक बिल्ली जिसका नाम मीनू था रहते थे। भोलू और मीनू एक ही आंगन में रहते थे, लेकिन उनकी दोस्ती कभी नहीं हो पाई थी। भोलू को हमेशा लगता था कि मीनू चालाक है और उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। वहीं मीनू को लगता था कि भोलू केवल भौंकता है और सोचता नहीं। एक दिन गांव में एक अजीब घटना हुई। गांव के पास एक बड़ा जंगल था, जहां से एक भूखा भालू गांव में घुस आया। सभी जानवर डर के मारे अपने अपने घरों में छिप गए। भोलू अपने घर के पास पहरा दे रहा था, लेकिन वह भी डर के साए में था। मीनू ने भोलू को देखा और समझ गई कि यह समय आपसी झगड़े को भुलाकर एकजुट होने का है। मीनू ने धीरे धीरे भोलू के पास जाकर कहा, भोलू, हमें एक साथ मिलकर इस भालू से निपटना होगा। मैं तुम्हारे साथ हूँ। भोलू ने पहले तो उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया, लेकिन मीनू की दृढ़ता देखकर उसे समझ आ गया कि वह सही कह रही है। दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई। मीनू ने भालू का ध्यान आकर्षित करने के लिए पेड़ पर चढ़कर जोर जोर से आवाजें निकाली। भालू मीनू को पकड़ने के लिए पेड़ के नीचे आ गया। उसी समय भोलू ने अपनी ताकत और आवाज का इस्तेमाल करते हुए भालू को डराने की कोशिश की। भालू ने दोनों को देखकर सोचा कि यह आसान शिकार नहीं है और वापस जंगल की ओर भाग गया। इस घटना के बाद भोलू और मीनू की दोस्ती पक्की हो गई। भोलू को समझ आया कि मीनू चालाक होने के साथ साथ बहादुर भी है। वहीं मीनू ने महसूस किया कि भोलू अपनी ताकत से दूसरों की रक्षा कर सकता है। दोनों ने एक दूसरे पर भरोसा करना सीख लिया। कहानी की सीख: सच्चे सहयोग और भरोसे से बड़ी मुश्किल को भी हल किया जा सकता है। जब हम आपसी मतभेद भुलाकर एकजुट होते हैं, तो हमारी ताकत कई गुना बढ़ जाती है।